गाइस आप सभी लोग, आज की वीडियो में हम खेलने जा रहे हैं ग्रैनी चैप्टर 2 एंड उसमें हम करेंगे हेलीकॉप्टर स्केप। देखता हूँ अगर फर्स्ट डे में अगर पॉसिबल होगा तो मैं फर्स्ट डे में आपको करके दिखाऊंगा एंड वीडियो पे बने रहना। हम खेलने वाले हैं ग्रैनी के साथ सिर्फ, एंड अगर आप बोलोगे कमेंट में कि ग्रैंडपा के साथ भी खेलने तो हम खेलेंगे, और फर्स्ट में हम ईजी मोड पे खेलेंगे एंड देखते हैं कि कितना मज़ा आता है। चलो आपको दिखाते हैं गाइस, स्क्रीन शो हो जाएगा डिस्प्ले पे, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस स्टार्ट करते हैं गाइस फटाफट से। गेम को मैंने इजी पे कर दिया है गाइस, एंड यहाँ पे ग्रैनी पे सेलेक्ट कर लिया है, मीडियम पे है क्वालिटी। तो चलो स्टार्ट करते हैं फटाफट से। यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन आता है जो मुझे पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आपको पढ़ना तो पढ़ सकते हो। चलो स्टार्ट करते हैं। गाइस डे 1 आ गया लिखा हुआ, गाइस मज़ा आने वाला है गाइस बहुत। तो देखते हैं गाइस फर्स्ट डे में मैं स्किप कर पाता हूँ कि नहीं। चलो ट्राई करते हैं। तो ये मेरा फर्स्ट डे है ग्रैनी के हाउस में। यहाँ पे मैं गेट को ओपन करता हूँ गाइस। सबसे पहले तो मुझे देखना पड़ेगा ये क्या है, यहाँ पे की है कि नहीं गई, यहाँ की नहीं है। चलो बस नीचे से तो चेक आउट यहाँ नीचे तो कुछ नहीं है, इसमें चेक करने का एक बार चेक कर लेते हैं फटाफट से। यहाँ पे तो कुछ नहीं पड़ा हुआ है, क्योंकि पड़ा हुआ रहता है डक टेप या तो क्या बोलते हैं इसको, स्पार्क प्लग के, क्या नहीं स्पार्क प्लग नहीं, इसको छोड़ यहाँ पे फटाफट से साउंड क्रिएट करते हैं जिससे ग्रैनी मतलब अट्रैक्ट होगी एंड आई कंपेयर टू दिस। तो भाई आज बहुत मज़ा आने वाला है, देखते हैं गाइस क्या होता है। ग्रैनी बुढ़िया अभी तक आई नहीं है, आगे के जाना तो गई है गाइस उधर। मैं ऊपर की साइड निकल जाता हूँ गाइस, ये मौका देख के। मुझे नहीं देखा यहाँ पे, फटाफट से चेक कर लेते हैं डक्टे पे गाइस। इस रूम में चेक करना पड़ेगा। फिर देखो हेलीकॉप्टर मैनुअल मिल गया, सॉरी सिक्योरिटी की मिल गया मुझे, हेलीकॉप्टर मैनुअल नहीं मिला। बाई मिस्टेकली मैंने बोल दिया था हेलीकॉप्टर मैनुअल, तो हेलीकॉप्टर मैनुअल मिल गया है। तो इस किचन में मुझे हेलीकॉप्टर मैनुअल मिला है, यहाँ पे देखते हैं। नहीं है अभी, इसको फटाफट से ओपन कर लेते हैं, इसको देखते हैं। यहाँ पे तो है काम का, ये बाद में लगे काम। अभी यहाँ पे चेक करते हैं। तो कैसे मुझे आते ही गन मिल गया गाइस। चलो गाइस मुझे स्टन गन मिल चुका है गाइस, मज़ा आ रहा है गाइस खेलने में, इंटरेस्ट और बढ़ गया गाइस। तो ग्रैनी आ रही है भैया, मारता होगा इसको, पका दिया होगा ग्रैनी को। तो मैं इसका ट्रैक में जानबूझ के फंसा कि बाद में मुझे प्रॉब्लम ना हो, तो मैंने ग्रैनी को मार दिया है। चलो चलते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे इसको ड्रॉप करते हैं। यहाँ पर मुझे ये पीस ऑफ पिक्चर मिला था, इसको ऊपर लगा के आता है गाइस। अ पीस ऑफ पिक्चर कोई लगा के आता है। ऐसे 3 पार्ट हमें ढूंढना है जिसमें ग्रैंडपा का फोटो बना हुआ है। चलो ढूंढते हैं, बहुत मज़ा आ रहा है गाइस। आओ ढूंढते हैं गाइस। पहले यहाँ पे लगाते हैं, प्लेस करते हैं। लगा दिया होगा, एक लगा दिया और 2 लेकर आना है। यहाँ पे भी चेक कर लेते हैं गाइस। यहाँ पे गाइस मुझे गन का वो की मिला है, वेपन की मिला है मुझे, तो मुझे अभी जरूरत नहीं उसका, बस पहले से गन है तो मैं दूसरा गन को लेना नहीं चाहूँगा। यहाँ पे हमें व्हील मिला था, तो यहाँ पे डोर हैंडल है, ये सब नहीं चाहता। और फटाफट से और पीस ऑफ पिक्चर यहाँ एक पड़ा हुआ और नीचे हुआ था, हम सबको फाइंड करते हैं, रिप्लेस करते हैं। सबसे पहले इसको रख के आते हैं यहाँ पे, ऐसे मैं कैसे कर रहा हूँ, यहीं रख देते हैं इसको। तो वैसे इसको यहाँ रखते हैं, जो इंपॉर्टेंट चीज़ है उसको यहाँ रखते हैं, डाल रख के, मतलब जो एक के बाद एक लगेगा उस सबको रखते हैं। यहाँ पे चेक करते हैं, यहाँ पर कुछ खास नहीं है। तो ये दूसरा वाला रास्ता शॉर्टकट जो होता है वो मैंने ओपन कर लिया है। यहाँ पे देखिए क्या है, यहाँ पे हेलीकॉप्टर की है यहाँ पे
ठीक है गाइस, बस कुछ नहीं है। यहाँ पर स्ट्रेट चेक करते हैं। कोड की था तो मैं यही लगा चेक करते हैं गाइस। उस पार पर हमें एक वो दिखा, पीस ऑफ पिक्चर। हमें भी तो जरूरत है, पहले ग्रैनी को मारते हैं, नहीं तो कोई प्रॉब्लम क्रिएट करेगी। तो बस फटाफट से ग्रैनी को मारते हैं, नहीं तो वो प्रॉब्लम बहुत क्रिएट करेगी। तो मैंने अभी साउंड प्रोड्यूस किया जिससे वो अट्रैक्ट हो, ग्रैनी जो है उसको कान से ज़्यादा ही सुनाई देता है, तो अट्रैक्ट होए उसके लिए। तो चलो फटाफट से ग्रैनी को बुलाते हैं। तो आ नहीं रही, आई थिंक मेरे हिसाब से 2 मिनट तो हो ही गया होगा जब तक।
है।